ये विंडो एसी दोस्तों और ये बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, तो कैसे सॉल्व करेंगे। देखो एमपी ले रहा है 8.1 ले रहा है। तो सबसे पहले तो इसको मैं बाहर निकालूंगा। कई बार ऐसा होता है कि एसी में कोई भी दिक्कत नहीं होता है, जैसे कि ये पंखा का लड़ना बॉडी से या फिर कंप्रेसर का ज़्यादा आवाज़ करना, तो उसको मैं कैसे सॉल्व करूँगा यही मैं बताऊंगा सभी को। तो वीडियो अच्छा वीडियो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोग सपोर्ट करो भाई। देखो सबसे पहले तो एसी को बाहर निकाला हूँ, चलाया हूँ। देखो यहाँ पे कोई भी चीज़ कहीं नहीं लड़ रहा है। सर्विस भी मैंने कंप्लीट किया। तो सर्विस करते दौरान मैंने एक चीज़ को ध्यान दिया दोस्तों कि इसका जो ब्लोअर होता है उसमें बहुत ज़्यादा मट्टी बैठ जाता है। कोई भी टेक्नीशियन सर्विस करते दौरान सर्विस नहीं करता है। तो मैंने इसको कंप्लीट सर्विस किया है। ब्लोअर को, फैन ब्लेड को अच्छे से जड़ में सही से कंप्लीट सर्विस किया है। वही जो कि भारी हो जाता है ना ब्लोअर, तो वही टकराने लगता है आसपास में, जो कि कंप्रेसर चलने के बाद ही टकरा रहा था। ठीक है, और कंप्रेसर जब चलता है जब भी आवाज़ आ रहा था। ऐसे नॉर्मल चल रहा था, सिर्फ पंखा तो आवाज़ नहीं आ रहा था। एसी चल चुका है बिल्कुल अच्छी तरीके से और आवाज़ भी बंद हो गया है। तो प्रॉपर तरीके से मैंने इस पर वीडियो भी बनाया है, कंप्लीट लॉन्ग वीडियो। अगर आप लोगों को लॉन्ग वीडियो देखना है तो मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हो और कंप्लीट वीडियो देख सकते हो। तो थैंक यू सो मच आप सभी को वीडियो देखने के लिए। टेक केयर एंड बाय।